السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب الأرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اس دنیا پہ بسنے والی ایک مین مخلوق ہیومانیٹی انسانیت مانوتا اس کو گائیڈ لائن ملنا چاہیے کہ آگے کا سفر اس کا کس طرح ہوگا ایک لائف یہاں سے گزارنے کے بعد وہ ایک ایسے ایریا میں قدم رکھے گا جہاں فار ایور کی اس کی لائف کو فیس کرنا ہے اور اس کے لیے اس کو کیا ڈیٹا فیگرز اینڈ معلومات کیا نالج اس کو دینی چاہیے اس کے لیے ایک انتظام اللہ تعالیٰ نے پہلے سے کر رکھا ہے اس دن سے جس دن سے یہ دنیا بسائی اور یہ آدم بسنے لگے آدم کی اولاد بسنے لگی اور یہ سلسلہ دراز ہوتے ہوتے اخیر میں آج سے 1450 سال پہلے فائنل ٹیسٹمنٹ القرآن نازل فرما دیا اپنے آخری نبی اور آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ سلسلہ اب اس کو چلانے کی ضرورت نہیں اس لیے کہ دنیا کے اس موڑ پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپوائنٹ کیا گیا ایز اے آخری میسنجر لاسٹ ون اور قرآن شریف لاسٹ ریویلیشن اس لیے کہ اب دنیا کروٹ لے کر ریکارڈ کے رخ پر آ رہی ہے تعلیم عام ہوگی تعلیم پر اجارہ داری ختم ہوگی اور تعلیم کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر میل فی میل کے لیے ضروری قرار دیں گے اب یہاں سے ریکارڈ چالو ہوگا دوسرے کہ جو کتاب نازل فرمائی اس کی خوبی یہ ہے کہ وہ 3 بار ایک ورس یا ایک چیپٹر پڑھیں یاد ہو جاتا ہے میمرائزڈ ہو جاتا ہے یہ اس کا سب سے بڑا کمال جو لوگ اس کے معنی بھی نہیں سمجھتے وہ پورا قرآن شریف میمرائز کر لیتے ہیں ایسی کوئی کتاب نہیں ہے جو دنیا میں وربٹم میمرائز کی جاتی ہے اور اس میں ہزاروں لاکھوں لوگ موجود ہوں تبھی بھی وہ ریپروڈیوس آن دا پیپر کی جا سکتی اس لیے کہ انسان کے دل دماغ اور اس کے انٹلیکٹ میں وہ میمرائزڈ ہے اب یہ کتاب چھپائی نہیں جا سکے گی یہ کتاب دبائی نہیں جا سکے گی یہ کتاب ہمیشہ گردش میں اور روٹیشن میں ہوگی ہم کچھ نہیں کر سکیں گے ہم نے دیکھا کہ ہم مجبور ہیں ہم اللہ کی کتاب کو چھپا نہیں سکتے مٹا نہیں سکتے ہٹا نہیں سکتے ایک کام کر سکتے ہیں اور وہ کام یہ ہے کہ اس کے معنی کو چھپا لیں کیا کہا ہمارے رب نے اس کو چھپا لو اور اس میں ہم سکسس ہوئے ہم نے ہم سے ہی جن کے گھروں میں قرآن شریف ہوتا ہے جو مسلم ہیں ان کو بھی روکا قرآن شریف پڑھنے سے اور سمجھنے سے تو دوسروں کو کیا پہنچائیں گے یہ آیا تھا ہمارے لیے کہ ہم اس کو دوسروں تک پہنچائیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ امانت ہمارے سپرد کی تھی کہ ایک آیت بھی قرآن شریف کی معلوم ہو تو دوسرے لوگوں تک پہنچانا یہ شروع دور میں پہنچا فرسٹ سینچری آفٹر دا پروفٹ یہ وائلڈ فائر کی طرح پھیلا اس لیے کہ قرآن شریف تھا اس وقت اس کے بعد ہم نے بہت سارے نوے شریف بنا لیے وہ کوئی فنکشن نہیں کر رہے آج اور ہم وہیں کے وہیں روٹیٹ ہو رہے ہیں
हमारी सारी कोशिशें फेल हो गई है। इसलिए हम ये समझते हैं कि हमारे सारे दुख दर्द का इलाज कुरान शरीफ जो छुपा लिया गया इंसानों को उसको ओपन कर दिया जाए फॉर एवरीबडी ऑन दिस अर्थ, और कोई मसले मसायल ना बताया जाए, ऐसा किया जाए वैसा किया जाए, इतने उलूम होना उतने उलूम होना, ऐसे पढ़ा जाए वैसे पढ़ा जाए, ये सब तुम्हारे बनाए हुए उसूल है, अल्लाह का बनाया हुआ उसूल नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे हिरा से उतरे, पहली वही जब आई सीधा सीधा इंसानों को पेश कर दिया। हमको डर लगता है अल्लाह की किताब पेश करने में, इसलिए कि जब अल्लाह की किताब आम हो जाएगी तो एक बड़ा क्वेश्चन मार्क आएगा हमारे अपने इस्लाम पर जो कितने न्यूमरस फिरकों में बटा हुआ है। आज इस्लाम की कोई बात करे, किस इस्लाम की बात करते हैं? पहला सवाल आएगा शिया इस्लाम और सुन्नी इस्लाम, और उसके बाद में आज अगर देखने जाए तो 2-500 इस्लाम होंगे। विच इस्लाम? इस्लाम वो जो अल्लाह की किताब में है, आपकी किताब में नहीं, आपकी किताब का हैंडमेड है। हमें वो नहीं चाहिए, अल्लाह रिवील चाहिए। फिर देखिए आपका सक्सेस रेट वही जाएगा जो पहले था, मगर इस दवा को कोई मानने को तैयार नहीं है, इसलिए कि इसमें खतरा है। खतरा यह है कि हमारी सियादत, हमारी कयादत, हमारी लीडरशिप खत्म होगी, हमारे छोटे छोटे ग्रुप्स खत्म हो जाएंगे, कहां जाएंगे हम ऐसे में? ये खतरा है। हमने कभी नहीं सोचा कि अल्लाह के कलाम को छुपाना एक बहुत बड़ा क्राइम है, और ये छोड़ा नहीं जाएगा, और उसके लिए आयत भी पेश की जा सकती है। ये है 2 नंबर के चैप्टर की 150 नंबर की आयत, इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यनाति वल हुदा मिन बाद मा बय्यन्नाहु लिन्नासि फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल्लाइनून। 3 आयतों का सेट हम एक ही पढ़ते हैं। बेशक जो लोग हमने जो खुले बयानात नाजिल किए जबकि उसको हमने इंसानों के लिए अल किताब में द बुक में उसको बयान कर दिया, किसके लिए? इंसानों के लिए। मुझे ऐसा लगता है कि जो लोग अल्लाह की किताब को छुपाते या पढ़ने नहीं देते या समझने नहीं देते वो हमको जानवर बनाना चाहते हैं, सीधी सीधी बात। इंसानों के लिए अल्लाह ने किताब उतारी, आप इतने नाम को रुकावट क्यों डालते हैं? लेकिन डाली जाती है, बेशर्मी से डाली जाती है, और कोई सोचने को तैयार नहीं। बेशक जो लोग छुपाते हैं जो हमने नाजिल किया, रिवील किया ओपन स्टेटमेंट्स और गाइडेंस, इसके बाद के हम इंसानों पर बयान कर चुके हैं उसको अल किताब में, तो क्या होगा? उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल्लाइनून, इन पर अल्लाह की लानत। क्यों अपने लिए अल्लाह की लानत को बुलाते हो? क्यों दुश्मनी करते हो कुरान शरीफ से? भैया लानहुमुल्लाइनून, और भी मखलूक की लानत आगे बयान आता, आप पढ़ लीजिएगा। अब इस तरफ आते हैं कि जो हमने वो आयात बय्यिनात जो रिवील्ड थी और जो अर्श की अरबी में थी, फर्श की अरबी नहीं, अरबों में जो अरबी बोली जाती हो, हमें उससे इंटरेस्ट नहीं है, ना हमें आती है, नहीं अच्छी तरह समझ लीजिए, हम कभी छुपाते नहीं, हमें अरबों की अरबी से कोई इंटरेस्ट नहीं है। हमें इंटरेस्ट है जो हमारे रब ने जिस जबान में हमसे कलाम किया, जो अर्श की अरबी है, जो आसमान से आई हुई है, उस अरबी को हम जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, किताब अल्लाह को जानते हैं, उसमें कुछ अल्लाह ताला ने दर्क फहम हमको दिया है तो आप तक शेयर करते हैं, बाकी कोई हमारी पार्टी बंदी नहीं। तो ये जो पढ़ी गई, चलिए उसकी तर्जुमानी करने की कोशिश करते हैं। मुश्किल ये है कि 99% नहीं, 1000 में भी एक आदमी को नहीं छोड़ा जो कुरान शरीफ की तरफ लौटे, इतना मुखालफत किए। आप सर्वे कर लें, 1000 आदमियों का सर्वे कीजिए, शायद है कि उसमें कोई ऐसा हो जिसने कहा हो कि मैं समझ के कुरान शरीफ पढ़ा, नो, मिलना मुश्किल है। ये रेशो है, हमने बता दिया, तो कर भी सकते हैं आप। अब सोचते हैं कि तर्जुमानी करने में समझने कोई तैयार नहीं, और वही अल्लाह है जिसने क्रिएट किया, डेवलप किया तुम्हारे लिए सुनने का पावर और विजन और दिल की फैसला कुन कुव्वत को, तुम बहुत थोड़े हो जो ग्रेटफुल होते हो इस पर। और वही अल्लाह है जिसने तुमको फैला दिया जमीन में और उसी की तरफ तुमको गैदर होना है, और वही अल्लाह है जो लाइफ डालता है और मौत को भी डील करता है, और वही चेंज करते रहता है रात को और दिन को। क्या है इंसानों, इतना भी तुम्हारी अक्ल में नहीं आता? बल्कि इन्होंने वही कमेंट्स किए जो इनसे पहले लोगों ने किए थे, कहने लगे जब हम मर जाएंगे
और हो जाएंगे मिट्टी और हड्डियां, क्या हम दोबारा उठाए जाएंगे? बेशक ये वादा किया गया हमसे और हमारे पुरखों से भी नहीं है ये, लेकिन पुराना कोई किस्सा कहानी। आप इनसे पूछें कि जमीन और उस पर जो कुछ है वो किसका है, कुछ नॉलेज है तो जवाब दीजिए। जवाब उनका यही आएगा, द गॉड, द ऑलमाइटी, अल इलाह, अल्लाह। इनसे पूछो इंसानों से क्यों सुधरते क्यों नहीं। फिर पूछो इनको कि कौन है रब, सस्टेनर, सप्लायर, देखरेख करने वाला, बनाने वाला, आसमान, सात आसमानों का, और कौन है रब अर्श अजीम का, ग्रेट माइटी थ्रोन ऑफ ऑलमाइटीनेस। सयकूलूना लिल्लाह, फिर कहेंगे द ऑलमाइटी गॉड। उनसे पूछो कि फिर कॉन्शियस क्यों नहीं होते। सवाल करें इनसे कि किसके हाथ में है बादशाहत हर शय की, और वो पना दे सके, उसके खिलाफ कोई पना मिल न सके। तुम्हें पता हो तो जवाब दो, यही कुछ जवाब आएगा, अल इलाह, अल्लाह। फिर इनसे पूछो कि कहां बहके जाते हो। हकीकत यह है कि हम इनके पास अल्टीमेट ट्रुथ, परम सत्य ले आए हैं, और ये उसको झुटला रहे हैं, मान नहीं रहे हैं। अल्लाह ने कोई बेटा तजवीज नहीं किया, बनाया नहीं, और उसके साथ कोई और गॉड हो नहीं सकता। अगर ऐसा होता तो कभी तो यूं भी होता कि हर गॉड जो उसने क्रिएट किया वो लेके चल देता और एक दूसरे पर चढ़ाई कर देते। इन सारी बकवास से पाक है वो ऑलमाइटी अल्लाह। ये तुम जो बके जा रहे हो उससे बहुत आला है। वो जानकार है हर अनसीन का और हर मौजूद चीज का, और बड़ा ऊंचा, बहुत आला है उससे जो ये शिर्क करने वाले सोचा करते हैं। ये था तौहीद का दर्स पूरा का पूरा। तौहीद खालिस दुनिया में मिल नहीं सकेगी अनलेस एंड अनटिल अल्लाह की किताब नहीं होगी। आप कैसे पहचान सकते हैं उस रब को, उसकी माइट को, उसकी कुदरतों को, उसकी ताकतों को? जाहिर है कि वो खुद बताए तब ना। हमारे पास कोई ऐसी लेबोरेटरी भी नहीं, ना हमारे पास वो विजन है कि हम देख भी सकें उसको। इट्स इम्पॉसिबल कि हम गॉड को, अल्लाह को देख लें। उसकी उस्सत इतनी है, ये आसमान उसने बनाया जो हम और आप देखते रहते हैं, क्या एक साइट में पूरा आसमान देख लेते हैं? जब अल्लाह के बनाए हुए आसमान को भी एक साइट में हम और अपने फोकस में नहीं ले सकते, हमारा एक फोकस है वो महदूद है और लिमिटेड है, और अल्लाह अनलिमिटेड। अब इस पर गौर करते हैं, हम देखते हैं, हर आदमी इसको एक्सपीरियंस करता है। समाध दी उसको सुनने की फैकल्टी, और ये फैकल्टी दूसरों को भले दी हो लेकिन फर्क है दोनों में। और सेकंड लफ्ज है अबसार। अबसार का मतलब आंख नहीं होता, आयुन, आयुन अलग लफ्ज है, वो आंख हो। अबसार विजन, उसका विजन पावर जो आंख फंक्शन करती है उसमें, वो बसीरत कहां से आती, विजन कहां से आता है। और उसके बाद बताया अफ़ेदा, दिल की कैफियत, दिल की फैसला कुन कुव्वत। तुम में ये ग्रेटनेस नहीं है कि इतनी बड़ी बड़ी नेमतों को तुम रियलाइज भी कर सको। हम अगर इसको देखें, समात और बसारत, हियरिंग एंड विजन एंड दिल की कैफियत, दूसरों को भी दिया, और मखलूक जिसको हम दुनिया में देखते हैं, ऐसी मखलूक भी है जिनकी आंखें भी हमसे बड़ी बड़ी होती, कान भी बड़े लंबे होते हैं, मगर उसमें वो शक्ति नहीं दी, वो कुव्वत नहीं दी जो इंसान को दी है। छोटी सी मखलूक 5-6 फुट की, 2 पैर पे चलने वाली, ताकत कोई ज्यादा वादा नहीं है इसमें, इससे बड़े ताकतवर जानवर हैं और, मगर इसको जो चीज दी है, जितना ये सुनता है, इसको म्यूजिक भी पता है, गाने का भी उसको पता है, आवाज के उतार चढ़ाव को भी जानता है, खुद भी बोलता है, सुनता है। हमने नहीं देखी ऐसी कोई मखलूक जो हमारे जैसा सुन सके। हांकना, पुकारना, डंडे बजाना एक अलग बात है, बाकी कोई म्यूजिक समझ सके हो, गाना समझ सके, नो, ये तो हमारी ही शान है। तो अब ये शान डाली किसने, हमारी पैदा की हुई है, या हमने कभी कोई फरमाइश लिखी थी कि साहब ये आइटम हमारे अंदर में डालना, किसने डाला? द क्रिएटर। अबसार, बड़ी बड़ी आंखें होती हैं, और भी दूसरे हम जानदार देखते हैं या जानवर देखते हैं, मगर द
कलर विजन नहीं, दूसरे और विजन नहीं, वो गहराई नहीं जो इंसान की बसारत उसके विजन में है। और फिर इसके बाद सबसे अहम चीज दिल और दिमाग और फिर उसका फैसला, दोनों चीजें। इन दोनों के फंक्शन के बाद में जो डिसीजन लेता है उसको अफेदा यहाँ कहा गया होगा। कभी किसी ने देखा, कभी इसने थैंक किया। अब उसके बाद में एक आयत और हमको 6 नंबर के चैप्टर में 46 नंबर की आयत मिलती है। एक सवाल किया अल्लाह ने हमसे, कुल अरायतुम इन अखज़ल्लाहु समअकुम व अबसारकुम व खतब अला कुलूबकुम मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिह उन्ज़ुर कैफ नुसर्रिफुल आयाति सुम्मा हुम यस्दिफून। इनसे पूछो कभी गौर किया तुमने कि अगर तुम्हारे सुनने की शक्ति व फैकल्टी को अल्लाह ताला छीन ले तो ला सकता है। हम जानते हैं बहुत सारे लोगों को अल्लाह ताला ने सुनने की शक्ति नहीं दी, उनके क्या हालत होती है, उनके लाइफ कितनी मिजरेबल होती है। और जिसको दी भी और कभी उसके सुनने में फर्क आना शुरू हो जाए, क्या उसको तकलीफ होती है दुनिया में। ये इयरिंग एड ये लगा ले वो लगा ले, लेकिन कोई बता सकता है आज भी एनी मेडिकल साइंटिस्ट जो पैदा की जा सकती है? नो एंड नेवर। आज तो क्या कितने भी सालों गुजर जाए, सदियां गुजर जाए, नहीं। दूसरे अफसारों को आंख में जो बसीरत आती है वो बिल्कुल अलग चीज है। बाकी तो ये कैमरे जैसी चीजें हैं, लेंस है, ये है, वो है, रेटिना है, लेकिन इसके पीछे से इसकी बसारत आती है, विजन आता है। वो विजन एक बार चले जाए किसी का, कहीं से नहीं लाया जा सकता। पूछ ले आप, अगर ना मालूम हो तो जानकार तो पूछ लीजिए, क्या ये सही है, कहीं से लाया नहीं जा सकता। और रब ताला फरमाते हैं खत्म आला कुलूबेकुम, तुम्हारे सोचने और फैसले की जो कुव्वत है उस पर सील लगा दूं। मनिलाहुन गैरुल्लाह, और कौन है अल्लाह के सिवा ये तुमको ला के दे? हो सकता है? पॉसिबल है? इम्पॉसिबल। साइंस भी यही कह रही है और कभी आगे चल के भी पॉसिबल नहीं होने वाला। जानते हैं वो लोग जो वाकई इल्म वाले हैं मेडिकल साइंस में, ऊंचे अगर ओहदे के हैं बता देंगे कि इट इज इम्पॉसिबल टू गेट इट बैक। अगली आयत में फरमाया وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, और वही है जिसने पूरे ग्लोब पे पूरी जमीन पे तुमको फैला दिया इंसानों, और उसी की तरफ तुम गैदर किए जाओगे। इस जमीन को डिजाइन ही दी गई है, और डिजाइन के साथ साथ में जैसे एरिया है, जैसे माहौल है, जैसे एटमोसफियर है, उस एतबार से इंसान के लिए फूड भी पैदा किया है। समंदर के किनारे जो रहते हैं उनके लिए सी फूड के रास्ते खोल दिए। हमारे जैसे देश जो लहलाता हुआ देश अब भी है, लेकिन अब हम उसको खराब कर रहे हैं अपने अमाल से। सभी चीज होती है, जमीन की हर चीज को अल्लाह ताला ने हमारे लिए हलाल किया, चंद जानवरों के मीट को हमारे लिए हलाल किया, मछलियों को हलाल किया, परिंदों को हलाल किया, और हर जगह ग्लोब में, चाहे वेस्ट में या नॉर्थ पोल के पास या साउथ पोल के पास रहने वालों के लिए भी इंतजाम रखा उसने कि मेरा बंदा फैलते जाए जमीन में, जमीन की हर चीज को यूज करे जो पाकीज़ा और तैयब है, और यहाँ उसका सर्वाइवल का इंतजाम है। लेकिन मैं दिखाई नहीं दे रहा हूं, मुझे पहचाने कि रब कौन है, पैदा किसने किया, ये सामान किसने दिया, ये हमारे प्रोविजंस कहां से आते हैं, कौन इसको उगाता है। जरा हमारे मेट्रोस को देख लो, बल्कि हमारा शहर तो मेट्रो नहीं है फिर भी देखो, कितने अंडे रोजाना लगे, मुर्गियां लगे, बकरे लगे, और क्या क्या नहीं लगे, सब्जियां कितने टन लगे। एक दिन का सामान आप गिनने जाओ तो आप हैरत में पड़ जाओ। ये वही रज्जाक ज़ुल कुव्वतिल मतीन है जो अपनी मखलूक को सामान पहुंचाता है। ये क्वांटिटी तो देखिए, आज इंसानों की आबादी बढ़ गई है। आगे कहते हैं, आगे फरमाते हैं وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ, और वही है जो हयात देता है, लाइफ डालता है, और वही है जो मौत को डील करता है, और उसी के हाथ में है रात और दिन को आगे पीछे लाना। क्या इंसानों इतना भी तुम्हारी अकल में नहीं आता? कभी सोचा है कि जमीन पे हम बसते हैं, रात होती है, दिन होता है, सूरज निकलता है, दिन छोटे होते हैं, दिन बड़े भी होते हैं, मौसम बदलते रहते हैं, कौन करता है? ये कुछ चेंज कर सकते हैं हम? नहीं। और परफेक्टनेस कितना है हर चीज में, वो हमारे काम की चीज है। ये चेंजेस भी जो मौसम के आते हैं वो हमारे फायदे के लिए आते हैं।
तो जरा अकल तो चला लो कि किस कौन करता है। मिल जाएगा रब, मिल जाएगा। रब को ढूंढने के लिए तुमको धुनी रमा के नहीं बैठना पड़ेगा, दुनिया छोड़ के नहीं जाना पड़ेगा, तारे के दुनिया नहीं होना पड़ेगा। बैठो एक पहाड़ पे और जपते रहो, कुछ नहीं होता है इससे। इस दुनिया में रह के, इस दुनिया को देखकर अल्लाह को पालोगे, पहचान लोगे। बल कालू मिसलमा काल अलवलून, इतना सब होने के बाद सोचते नहीं है और वही कह देते हैं जो पहले लोग कहते आए कि लगत वो इतना नहनो वला आबाओ ना हाजा मिन कबलो इन हाजा इल्ला सातीरुल। ये हमसे कहा गया था कि मरने के बाद दोबारा तुमको हिसाब के लिए उठना है। उसमें 10 बातें की जाती हैं। क्यों की जाती हैं? ये शायद ये देखा जाता हो कि क्या वेदर इट इज पॉसिबल और नॉट। बड़ा अच्छा सवाल है, अहम सवाल है, हम इसको रिस्पेक्ट देंगे, जवाब ढूंढेंगे कि भाई क्या इज इट पॉसिबल फॉर गॉड क्या हमको रिक्रिएट करे। अब जरा देखते हैं कि हम बने कैसे हैं। और आज से 100 साल पहले जो लोग हमें सुन रहे हैं और हम भी, इनका कोई जिक्र था दुनिया में मौजूद थे, इनके पेरेंट्स को भी नहीं मालूम कि कौन आने वाला है, था मालूम? नो, नॉन एंटिटी थे हम, कोई जिक्र नहीं। रब ताला फरमाते हैं 76 नंबर की चैप्टर की पहली आयत, हलता आलल इंसान हीनुम मिन दहर लम यकुन शैयम मज़कूरा। क्या इंसान पर ऐसा कोई पीरियड आया ही नहीं कि वो कोई मेंशन करने वाली चीज, काबिले तस्करा चीज ही नहीं था। हम भी ये सवाल को सामने रखते हैं कि 100 ईयर्स पहले हम में से कौन काबिले तस्करा था, कौन से रजिस्टर में नाम लिखा था कि साहब तशरीफ लाने वाले दुनिया में? जी नहीं, और खुद हमको भी नहीं मालूम था। और आए किस चीज से हमको पैदा किया, इसको भी कुरान शरीफ ने बताया है जगह जगह, और पूरे सिस्टम को भी बताया कि सिस्टम क्या है। उसके बाद इंसान पूछता है कि दोबारा जब वो कुछ नहीं था उसमें उसको क्रिएट कर दिया, अब वो कुछ हो या ना हो, चाहे जला दिया जाए, समंदर की खुराक बन जाए, चाहे दफन कर दिया जाए, चाहे हड्डी और मिट्टियां बन जाए, गॉड के लिए, इलाह के लिए, अल इलाह अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है दोबारा पैदा कर देना? और उसको मटेरियल नहीं लगता कोई चीज पैदा करने के लिए। ये सोचने की बात है भाई, मटेरियल लाओ तब ये चीज बनेगी। आसमान को बनाया, कभी मटेरियल कहीं से लाया था? एक ऑर्डर में बना दिया। ऐसे ही जमीन को बनाया, कहीं से मटेरियल लाया था? मटेरियल हमको लगता है उसको मटेरियल की जरूरत ही नहीं, उसको एक ऑर्डर देना है, चीज तैयार, इससे ज्यादा समय नहीं लगता। अब ये सोचना, उसमें एक चीज और भी जो हम दिमाग में ले सकते हैं, हम दो चीज से बने, एक ह्यूमन बॉडी है और इसमें हमारी आत्मा है, रूह है, सोल है। ये रूह ऊपर चले जाती मौत के वक्त, इसको फिर बॉडी देना है और क्या करना है। हाउ वी थिंक दैट ये इम्पॉसिबल हो सकता है जिसने ये सब चीजें बनाई। इन सारी चीजें देखकर ये गवाही मिलती है कि चाहे वो कर सकता है। और फिर तुमको इंसानों इतनी बड़ी नेमत दी, जमीन की हर नेमत तुम पर निछावर कर दी, और बगैर किसी की शराकत के, पार्टनरशिप के, तुम अकेले पूरे भोगते हो इस दुनिया को। तुमको छोड़ देना चाहिए, चलो भाई इनसे कोई हिसाब मत लो, जो किया, हजारों आदमियों को कत्ल कर डाला, टेररिज्म फैलाया, यहां बेकसूरों को मारा, हक दबाया, कोई हिसाब नहीं इसको जीने दो, इसकी मर्जी से जी, नहीं हिसाब होगा। जिसने दिया है आपको ये बसने के लिए जमीन, वो हिसाब लेकर रहेगा, भ्रम में रहने की जरूरत नहीं। अब इनसे और एक सवाल करो, कुल्ले मनिल अर्दो वन फीहा इन कुंतुम तालम, ये जमीन किसकी है? हम लोग इस पॉइंट को गौर नहीं करते, हमारी है, हमारी है, हमारा वतन है, ये है, वो है। अरे बाबा, जमीन अल्लाह की है, सिर्फ आपकी जो लाइफ स्पैन है ना, उसके लिए या गुजारने के लिए आपको दिया है। जमीन भी एक हमारे लिए गॉड बन के रह गई है, उसी के लिए इबादत करो, उसी को सारी सैक्रिफाइस करो, ये समझ में नहीं आता। हमें तो नहीं समझ में आता, इसलिए कहते हैं इनसे पूछो किसकी जमीन है? आपकी है? आपके फादर की है? नहीं, सॉरी, उसकी है। और इसका सारा सामान भी किसका है? जब पूछोगे और जब वो दिमाग चलाएगा तो जवाब उसको देना पड़ेगा, सयकूलूना लिल्लाह, जो
गॉड ऑलमाइटी है उसकी है। इनसे पूछो आप सुधरते क्यों नहीं। कुलमर रब्बुस समावात सब व रब्बुल अर्शिल अजीम, ये पूछो कि सातों आसमान किसके हैं और वो जो माइटी थ्रोन ऑफ ऑलमाइटीनेस है अल्लाह का अर्श किसका है। सयकूलून लिल्लाह, फिर कहेंगे अल्लाह का। कुल अफला तत्तकून, इंसानों से पूछोगे तुम कॉन्शियस नहीं होते, छोड़ देगा तुमको। फिर ये पूछोगे कुल मम बे यदे ही मलकू तो कुल्ले शई वह हुआ युजीरो वाला युजारो वाला है इन कुंतुम तालम। इसका जवाब तो दो, बादशाहत हर चीज पर किसकी चलती है, और जो पनाह देता है रिफ्यूज दे सकता है और उसके खिलाफ कोई रिफ्यूज मिलने वाली नहीं। तुमको कुछ नॉलेज हो तो जवाब दो, फिर जवाब एक ही आएगा सयकूलून लिल्लाह। कुल फअन्ना तुसहरून, बहके कहां जाते हो। बल अतैनाहुम बिलहक, अल्टीमेट परम सत्य हम इनके पास भेजे हैं लाए हैं। वइन्नहुम लकाज़िबून, और ये इंसानियत की अजीब आदत है कि उसको रिजेक्ट करेगी मानेगी नहीं। मत्तखज़ अल्लाहु मिन वलदिन वमा काना माअहु मिन इलाहिन इज़ल ज़हबा कुल्लु इलाहिन बिमा खलक वलअला बाज़हुम अला बाज़। अल्लाह ने किसी को बेटा तजवीज नहीं किया, क्यों करे। क्या उस पर जवाल आने वाला है, क्या वो खत्म होने वाला है, क्या वो बूढ़ा होने वाला है, क्या उसको अपनी सल्तनत संभालने के लिए वली अहद चाहिए, प्रिंस चाहिए। छिछोरी बातें हैं ये। और फिर फरमाते हैं कि उसके साथ और दूसरा कोई इला और गॉड है ही नहीं। अगर ऐसा होता तो लज़हब कुल्लु इलाहिम बिमा खलक, जो जो पैदा किया जिस जिस गॉड ने वो अपनी अपनी मखलूक लेके भाग जाता, अलग हो जाता। वला अला बाज़हुम अला बाज़, एक दूसरे पर चढ़ाई कर देते। और भी एक जगह इसको दूसरे अंदाज में अल्लाह ताला फरमाता है, ये 21 सूरत में 22 नंबर का वर्स है। लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता, अल्लाह के साथ साथ कोई भी और गॉड होता तो ये पूरा सिस्टम कायनात का, ये यूनिवर्स, इसमें फसाद मच जाता। दो ऑर्डर चलने शुरू होंगे वहां गड़बड़ होगी। एक ऑर्डर, और ऐसा ऑर्डर कि कोई उस पर ऑर्डर चला ना सके, ना उसको ओवरटेक कर सके, ना उसको कैंसिल कर सके, ना उससे बच सके। और ये पावर उस गॉड के, ऑलमाइटी गॉड के, इसका नाम कुछ भी दे दो। ये नाम के झगड़े जो है हमारे यहाँ बहुत उठाए जाते हैं। अल्लाह मानी मुसलमानों का गॉड, किसने कह दिया किसने कह दिया, सब झूठे दावे हैं। कुरान शरीफ किसी किताब, मुसलमानों की किताब, झूठ बात है, बिल्कुल झूठ बात। अल्लाह की किताब है, अल्लाह के नाम, अल्लाह के कोई भी नाम हो सकता है। चैप्टर नंबर 7 में 180 नंबर का वर्स है, जाके खोल के देख लीजिए, आपके हर एक के घर में कुरान शरीफ होगा। पढ़ना नहीं है कुरान शरीफ, इसलिए दिमाग ऐसा बन गया है कि अल्लाह हम इस्तेमाल करेंगे, दूसरे किसी ने करना नहीं चाहिए। हु सेज दिस, अल्लाह बिल्कुल अलग बात फरमाते हैं। हमें इस्लाम मालूम है, अल्लाह ने कौन सा इस्लाम पेश किया वो नहीं मालूम। ये तो हमारा होममेड है, पता नहीं। अब दुनिया में तो इतना जलील हो रहे हैं, आगे क्या होगा आई डोंट नो। फरमाते हैं वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना फदूहु बिहा, सारे नाम प्यारे प्यारे अल्लाह के हो सकते हैं, किसी भी नाम से उससे दुआ करो। वज़रुल लज़ीना युल्हिदूना फी अस्माइही, उनका पीछा छोड़ दो जो अल्लाह के नाम में झगड़ा करते हैं। हम छोड़ चुके हैं, अब भी सोचना कि कहां से ये इस्लाम तैयार हो गया जिसको कुरान शरीफ से लेना देना नहीं। फिर कहते हैं सर युज़ोनमा कानू यामलून, जो हरकतें कर रहे हैं उसकी सजा पाएंगे। क्या मालूम अब सजा कैसी मिलती है। मोनोपोली कर ली अल्लाह के नाम पर, कुरान शरीफ पर, झूठी बातें हैं। चलते हैं हम इधर, वापस आते हैं। फरमाते हैं सुभान अल्लाह है अम्मा यसफून, ये इंसान जितनी बकवास करते हैं अल्लाह के एसोसिएट या कुछ पावर्स डिविनिटी देते हैं अल्लाह ही की पैदा कोई किसी चीज को, ये जो कह रहे हैं इनसे अल्लाह बहुत बुलंद है। मुशरिक अल्लाह को पहचानता ही नहीं, इंसल्ट करता, समझता ही नहीं, उसे पावर पे नहीं मान। आलिमिल गैब व शहादत फताला अम्मा यशरिकून, हर मौजूद और हर गैब चीज को जाने, और बड़ा ऊंचा उससे जो ये शिर्क करता। गैब चीजों में गैब हम जैसा समझते हैं, और भी समझिए, हमने बोला हम पैदा हुए तब से अपने मौत तक के जो कुछ बोले होंगे, जो कुछ हरकतें की होंगी, सब उसकी नॉलेज में, और ये कहीं रिकॉर्ड रखा नहीं जा सकता। उसके पास रिकॉर्ड, कितनी सांसें हमने ली हैं,
वो रिकॉर्ड, कितनी सांसें बाहर निकली है हमारी वो रिकॉर्ड, कितना पानी पिया है वो रिकॉर्ड, सारी चीज ऑन द रिकॉर्ड है। इतनी जबरदस्त कुव्वतों वाला अल्लाह, फिर कहीं ढूंढने जाते हैं, इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, पेशानी को रगड़ रहे हैं, अरे बाबा कुछ डिविनिटी नहीं है सारी चीजों में, एक ही डिवाइन और पावरफुल और ऑलमाइटी सोवरेन अल्लाह है जो हर जगह है। क्यों काफी नहीं होता हमको? बिल्कुल काफी है, हर मखलूक को काफी है। इसीलिए हमने कई बार कहा भी है कि कोई और मखलूक, जानवर वानवर परिंदे चरिंद, कोई शिर्क करता है? शिर्क यही करता है जिसको अल्लाह ने अकल दी है, काश के अकल सही इस्तेमाल कर ले तो शिर्क अल्लाह के एसोसिएट बनाना खत्म हो जाए। इसी पर आज की बात खत्म करके दुआ करते हैं कि अल्लाह हम इंसानों को अकल दे दीजिए कि आपको पहचान लें। आपको नहीं पहचानते हैं हम, इसीलिए इधर उधर माथा टेकते रहते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि माथा टिकना चाहिए था सिर्फ आपको। हमें तौफीक दीजिए कि हम कभी शिर्क न करें। वसल्लल्लाहु अला नबी अल करीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल।